अरे पिंकी बेटा, ये देखो गुलाब जामुन, तुम कैसे खाओगी? मजाक तुमको पड़ेगा भारी। रुको पापा, अभी हथौड़ा लेके आती हूँ। ठक ठक। अरे पिंकी बेटा रुक जाओ, तुम्हें देता हूँ गुलाब जामुन। अरे वाह वाह, क्या रील्स है। अरे पापा, तो मेरे पे ध्यान ही नहीं दे रहे। अभी इनका नशा उतारती हूँ। ये लो। अरे ये क्या कर दिया, मेरा एक्सीडेंट कर दिया। अरे मेरी गाड़ी तो 180 की स्पीड में चल रही है। अरे ये क्या, पापा की गाड़ी से ठुक गई। अब तो पापा मुझे डांटेंगे। कुछ ना कुछ करना पड़ता है। ये लो, गाड़ी पलट दी, मैं ही बेहोश हो गई। अरे पिंकी बेटा नाटक मत